नमस्कार साथियों, जीवन ज्योति डॉट शक्ति प्रोग्राम में एक बार आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। साथियों, आप ये देख रहे हैं अमरूद। इनसे आप अच्छी तरह परिचित हैं। ये अमरूद, वैसे तो अमरूद वर्षा ऋतु में भी आते हैं, परंतु जो शरद ऋतु में जो अमरूद आते हैं वो बहुत ही अच्छे और स्वादिष्ट होते हैं। और कई तरह के अमरूद होते हैं, जैसे अंदर से लाल भी होता है, सफ़ेद भी होता है, खट्टा मीठा भी होता है। तो कई तरह के अमरूद आते हैं। तो उसमें जो है, चाहे लाल हो चाहे सफ़ेद हो, गुण दोनों के एक समान होते हैं। तो ये हम इसको फल की श्रेणी में आता है। तो साथियों, क्या आप जानते हैं कि अमरूद जो है फल होने के साथ साथ एक औषधि भी है। और आइए देखते हैं कि हम इनका किन औषधियों में प्रयोग करके लाभ उठा सकते हैं। साथियों, सबसे पहले हम जानते हैं कि इसके जो है गुण धर्म क्या हैं। जो अमरूद की जड़ और छाल में टैनिक एसिड काफ़ी मात्रा में रहता है। इसके अतिरिक्त कैल्शियम और विटामिन सी, विटामिन बी भी बहुत ही मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें फास्फोरिक भी मिलता है, जिससे कि ये हमारे शरीर को बहुत ही फ़ायदा करता है। और गुण धर्म में अमरूद के फल शुक्रवर्धक हैं, त्वचा शामक होते हैं, हृदय को बल देने वाले होते हैं, कृमिधन और वमननाशक होते हैं। साथियों, ये था इसका छोटा सा परिचय। आइए देखते हैं इनका हम किन औषधियों में प्रयोग कर सकते हैं। साथियों, अगर किसी के सिर में दर्द रहता है तो आप क्या करेंगे, उसके लिए सवेरे सवेरे सूर्यदेव जब निकलते हैं उससे पहले ही एक ये कच्चा अमरूद है, जैसे कि ये कच्चा अमरूद है, ये कच्चा अमरूद, इसको पत्थर पे अच्छी तरह घिस लें। घिसने के बाद में सूर्योदय से पहले ही आपको ये इसका जो घिसा हुआ पदार्थ है वो अपने मस्तक पे लेप करना है। और आप देखेंगे कि उसके बाद में आपके सिर में दर्द नहीं होगा। यदि सिर में दर्द शुरू हो गया है तो वो धीरे धीरे शांत हो जाएगा। तो आप इसको लगातार 1 हफ्ते तक करेंगे ऐसा, तो सिर का दर्द पूरी तरह से हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। दूसरा साथियों, दंत रोग में यदि दांतों में पीड़ा है और दंत रोग हो गए हैं तो ये अमरूद के पत्ते हैं। इन अमरूद के पत्तों को अच्छी तरह पीस के और पानी में मिला लीजिए। इनका क्वाथ बना लीजिए। क्वाथ बनाने के बाद में चुटकी भर फिटकरी डाल के उसमें और कुल्ला करने से आपके जो दांतों के रोग हैं वो समाप्त हो जाते हैं। दूसरा साथियों, हृदय के लिए यदि हृदय कमज़ोर है तो इसके अमरूद के बीज निकाल लीजिए और अमरूद के बीजों की चटनी धीमी आंच पे पकाइए। इसकी चटनी बना लीजिए और वो चटनी खाने से हृदय को मजबूती मिलती है और हृदय आपका मजबूत हो जाता है। दूसरा साथी, यदि किसी को जुखाम है, जो जुखाम ठीक नहीं हो पा रहा है, तो उसके लिए आप क्या करें, ये बड़ा अमरूद ले लीजिए। इतना बड़ा अमरूद निकाल के उसके बीज निकाल लीजिए और वो बीज निकाल के जो अमरूद बचेगा वो अमरूद खाना है। और अमरूद खाने के बाद में 1 गिलास ताज़ा जल नाक बंद करके पिला दीजिए। तो आप देखेंगे जुखाम जो है और तेज़ी से खुल के आने लग जाएगा और 1-2 दिन में ही जो भी जमा हुआ है, बलगम जमा हुआ है, वो सब जुखाम के द्वारा बाहर निकल जाएगा। और जब आप देख लें कि 2-3 दिन में जुखाम ठीक हो गया है, मतलब निकल गया है अच्छी तरह, तो फिर एक रात को थोड़ा सा पुराना गुड़ की डली खिला देने से आपका जो जुखाम जो आ रहा है वो पूरी तरह से बंद हो जाएगा। तो हम जुखाम को मतलब कोई ऐसी दवाई नहीं लें कि जिससे कि जुखाम अंदर जम जाए और ठीक हो जाए, वो गलत है। तो हम जिसको जुखाम है उसमें होता है क्या है कि हमारे मस्तिष्क में जो भी गंदगी होती है वो बाहर निकल जाती है। जुखाम यही काम करता है कि हमारे मस्तिष्क में जो भी गंदगी है उसको बाहर निकाल देता है, जो भी बलगम में जमा हुआ है वो बाहर निकाल देता है। तो उसके लिए एक बड़ा अमरूद ले लीजिए, ये पका हुआ, उसके बीज निकाल के अलग कर दीजिए और जो अमरूद बचेगा वो खिला दीजिए। खिलाने के बाद में 1 गिलास ठंडा पानी पिला दीजिए नाक बंद करके, और फिर जुखाम और तेज़ी से चालू हो जाएगा। तो आप देखेंगे जो भी सिर में जमा हुआ है बलगम वो तुरंत ही निकल जाएगा। और जब निकलने के बाद में पुराना गुड़ खिला दें, पानी ना पिलाएं, उसके बाद में फिर ये जो है जो आपका बलगम निकलना बंद हो जाएगा और जुखाम ठीक हो जाएगा। दूसरा साथियों, किसी को यदि खांसी है और सूखी खांसी है, बलगम नहीं निकल रहा है और खांसते खांसते रोगी परेशान हो गया है, तो उसके लिए क्या करें, सवेरे सवेरे
बिना कुछ खाए पिए एक अमरूद लें, ये अमरूद, और इसको धो करके साफ़ करके अच्छी तरह, चाकू से नहीं काटना है, और वैसे ही मुंह से इसको खाना है। काट काट के अच्छी तरह चबा के खाएंगे तो आप देखेंगे 2-3 दिन तक ही खाने के बाद में और खांसी दम तोड़ देगी और खांसी पूरी तरह ठीक हो जाएगी। और साथियों, यदि जुखाम और खांसी दोनों हैं और कहीं से आराम नहीं मिल रहा है तो आप क्या करें, ये अधपका अमरूद है, इस अधपके अमरूद को आग में अच्छी तरह भून लें, और आग में भूनने के बाद में उसमें चुटकी भर सेंधा नमक मिलाकर के खाने से जुकाम और खांसी दोनों पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपके घर में किसी को उल्टियाँ आ रही हैं, कोई छोटा हो या बड़ा हो, उल्टियाँ आ रही हैं, तो आप देखेंगे ये थोड़े से पत्ते ले लीजिए, उनका पत्तों का क्वाथ बना करके और इसमें चुटकी भर सेंधा नमक डाल करके पिलाने से तुरंत ही उल्टियाँ बंद हो जाती हैं। साथ ही यदि कब्ज़ की समस्या है, कब्ज़ के कारण आपके पेट में हमेशा दर्द रहता है, पेट साफ़ नहीं होता है, तो उसके लिए क्या करें, आप सुबह सवेरे नाश्ते में ये अमरूद लीजिए, इसको काट करके और इसमें काली मिर्च, काला नमक और थोड़ा सा जो है सौंठ का चूर्ण मिल जाए तो बहुत अच्छा है, नहीं तो अदरक बारीक बारीक काट लीजिए। इन तीनों को मिला करके अमरूद खाएंगे तो आप देखेंगे कब्ज़ तुरंत ही भाग जाएगी और आपका पेट साफ़ हो जाएगा, आपके पेट में जो दर्द रहता है वो भी ठीक हो जाएगा। साथियों, यदि किसी को मलेरिया बुखार हो गया है तो मलेरिया बुखार में क्या करें, अमरूद खिलाएं। ये मलेरिया बुखार में अमरूद खिलाएं और अमरूद खिलाने के बाद में ये अमरूद के पत्तों का क्वाथ बना करके 10 मिलीलीटर पिलाएंगे तो आप देखेंगे कि मलेरिया और भी जो कई तरह के बुखार हैं उसमें भी आराम मिल जाता है। तो यदि जिनको मलेरिया बुखार है या किसी तरह का कोई बुखार है तो वो अमरूद का सेवन करके लाभ उठा सकते हैं। दूसरा साथियों, यदि गठिया में दर्द ज़्यादा हो गया है, गठिया के रोगों में दर्द हो रहा है तो आप क्या करें, ये कोमल पत्ते हैं अमरूद के, ये कोमल पत्ते, इन कोमल पत्तों को पीस कर और जहाँ पे दर्द है वहाँ पर बांधने से भी गठिया रोग में लाभ मिलता है। तो साथियों, ये था एक छोटा सा परिचय अमरूद के बारे में। आशा करता हूँ आपको पसंद आई होंगी और अमरूद का सेवन करके आप लोग लाभ उठाएं। नमस्कार।